गाइस, तो मेरा था छोले खाने का मन, तो मैंने सोचा कि मुझे छोले बनाना चाहिए। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने सिंपल से छोले कैसे बनाए हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। गाइस, तो मैंने छोले बनाने के लिए प्याज और टमाटर ले लिए हैं। क्वांटिटी मैंने अपने हिसाब से रखी है जितनी मुझे चाहिए थी। उसके बाद मैंने इसका पेस्ट बना लिया है अच्छे से, मिक्सी में ग्राइंड करके। पेस्ट बनाने के बाद में मैंने छोले पहले भी इनको बॉईल कर लिया था। उसके बाद में मैंने कुकर लिया, कुकर में ऑयल डाला। अपनी इच्छा के हिसाब से आप जितना डालना चाहते हो उतना डाल सकते हैं। तेज पान का पत्ता ऑप्शनल है, मुझे अच्छा लगता है तो मैंने डाला। फिर मैंने इसमें राई जीरा डाला। फिर जो मैंने पेस्ट बनाया था वो डाला। फिर उसको पकाया 8 to 10 मिनट्स तक मैंने उसको पकाया। उसको पकाने के बाद में मैंने इसमें पानी डाला अपने हिसाब से जितना मुझे चाहिए था। फिर मैंने इसमें सारे मसाले डाले, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, हल्दी, नमक। और मेरे पास में छोले मसाला नहीं था तो मैंने फिर ऑप्शनल में गरम मसाला आप डाल सकते हैं। जब आपके पास छोले मसाला ना हो या कोई भी मसाला ना हो तो मैंने इसमें गरम मसाला ऐड करा। गरम मसाले से भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद में लेमन और शुगर भी मैंने इसमें डाला है, वो ऑप्शनल है, मेरे को अच्छा लगता है तो मैंने डाला। और आप भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी बनते हैं इससे छोले। इन सबको मिक्स करने के बाद में मैंने फिर कुकर को बंद करके इसमें मैंने और 2 4 5 सीटी दी इसके अंदर। फिर अच्छे से वो पक गए। फिर छोले पकने के बाद में मैंने कुकर खोला। कुकर खोलने के बाद उसको आप देख ही सकते हैं, देखने में तो बहुत ही अच्छे हैं, खाने में भी बहुत अच्छे होंगे। फिर उसके बाद में मैंने इसमें और भी कुछ डाला है, फिर मैं आपको आगे बताऊंगी। फिर मैंने बनाई रोटी अपने लिए, मेरे को बहुत भूख लग रही थी। फिर मैंने इसमें ना थोड़ा सा घी डाल दिया है, घी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। घी अगर आप डाल के खाएंगे ना छोले में तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही यम्मी टेस्ट आएगा। उसके बाद मैंने इसे खाया तो ये सच में बहुत ही अच्छा था। तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।